नमस्ते। 6 महीने के बच्चों को सर्दी खांसी बुखार होने पर दिए जाने वाला दवा पैरासीटामोल, नसल ड्रॉप, सलाइन नाक खोलने के लिए, स्टीम भाप सांस लेने में आराम देने के लिए, एंटीबायोटिक सिरप जैसे एमॉक्सिसिलिन बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए, एंटी कोल्ड सिरप, साथ में सलाह ब्रेस्ट फीडिंग, कीप बॉडी वार्म, अवॉइड क्राउड। थैंक यू सो मच।